सो गाइस, आज का इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि YouTube के लिए एक प्रोफेशनल वीडियो एडिट कैसे करें। अभी ये जो मेरा देख पा रहे हैं वीडियो, ये जो अभी हम बोल रहे हैं इसको जो है ना पहले ही हम एक बुक में लिख के रखे हुए थे, तब जाकर के अभी कैमरे के सामने इतना अच्छे तरीके से बोल रहे हैं। सेकंड नंबर में अभी जो मेरा बैकग्राउंड देख रहे हैं पीछे का, इस भी बैकग्राउंड मेरा ओरिजिनल नहीं है, इसको हम एडिट करके लगाए गए हैं। और थर्ड नंबर में अभी जो मेरा फेस देख रहे हैं, मेरा फेस इतना ज्यादा स्मूथ नहीं था, ठीक ना, लेकिन इसको एडिट करके हम इस तरह से बना दिए हैं। और 4 नंबर वाला जो है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वो आप सभी को वीडियो को अंत में बताएंगे, तो एकदम वीडियो में बने रहिएगा। एक बात तो कंफर्म है, अगर आपका वीडियो आपको स्क्रिप्ट लिखना नहीं आता है, आपको वीडियो एडिट करना नहीं आता है, आपको थंबनेल एडिट करना नहीं आता है, तो आपका वीडियो कभी भी चलने वाला नहीं है। तो आज इस वीडियो के अंदर आप सभी को पीछे का बैकग्राउंड रिमूव करने सिखाएंगे एंड अपना वॉइस, अभी देख रहे हैं मेरे पास माइक लगा हुआ है, लेकिन उसके ऊपर भी आप सभी को वॉइस एडिट करना सिखाएंगे, फेस स्मूथ करना सिखाएंगे, और वीडियो में टेक्स्ट वगैरह जो भी रहता है सब कुछ आपको डालने सिखाएंगे। तो वीडियो में एकदम बने रहिएगा, इसमें मेरा कुछ भी फायदा नहीं होने वाला है, इसमें आपका ही फायदा होने वाला है। बात तो सही है। तो वीडियो में एकदम फुल वॉच कर लीजिएगा। उसके बाद चलिए ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए आप सबका निकलते हैं मोबाइल के स्क्रीन की ओर। और अगर आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ठंडी के मौसम में आप सबके लिए इतना मेहनत करते हैं तो एक सब्सक्राइब तो बनता है गाइस। तो चलिए स्क्रीन की ओर आगे बढ़ते हैं। सो गाइस, वीडियो एडिट करने के लिए सबसे बेस्ट ऐप है वो है कैपकट। ठीक है, देखिए आपको अगर प्ले स्टोर में कैपकट अवेलेबल नहीं है तो आपको गूगल के अंदर चले जाना है। गूगल के अंदर आ जाने के बाद यहाँ पे आपको सर्च कर देना है कैपकट। ठीक है, यहाँ पे कैपकट जैसे आप सर्च कर दीजिएगा तो आपके सामने देखिए यहाँ पे कैपकट आ जाएगा गाइस। ठीक है, देखिए नीचे में आपको कैपकट देखने को मिलेगा। ये देखिए यहाँ पे एक कैपकट ये देखने को मिलेगा, दूसरा ये देखने को मिलेगा, लेकिन आपको ये नीचे वाला जो देखने को मिलेगा इसको आपको डाउनलोड नहीं करना है। ठीक है, आपको जो यहाँ ऊपर में देखने को मिल रहा होगा इसको आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है गाइस, देखिए अगर आपसे कैपकट डाउनलोड नहीं हो रहा है तो इसके ऊपर भी हम एक वीडियो बना दिए हैं, जो नीचे में देखने को मिलेगा कैपकट प्रो 2026 का बहुत ही अच्छा वीडियो है, तो उसको आपको जा करके देख लीजिएगा, उसके बाद वहाँ से कैपकट डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है गाइस, सेकंड नंबर में कैपकट को डाउनलोड हो जाने के बाद आपको एक VPN का जरूरत यहाँ पे पड़ने वाला है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम आ जाएंगे प्ले स्टोर के अंदर, यहाँ से आपको एक VPN डाउनलोड कर लेना है। तो ये आगे प्ले स्टोर के अंदर यहाँ पे हम सर्च कर देंगे VPN। ठीक है, तो यहाँ पे आपको VPN सर्च कर देना है, VPN। जैसे अभी यहाँ पे VPN सर्च कर देते हैं तो आपके सामने देखिए बहुत सारे यहाँ पे VPN आपको देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे ये वाला VPN है, ये है, बहुत सारे यहाँ पे VPN है, लेकिन आपको डाउट है कौन सा VPN हम डाउनलोड करें ताकि मेरा कैपकट में अच्छी तरीके से चले। तो देखिए गाइस, यहाँ पे आपको एक VPN जो देखने को मिल रहा है ये वाला, देख रहे हैं यहाँ पे प्लेक्सी फास्ट VPN। ठीक है, इस VPN को पहले आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। हम जो यूज करते हैं ना यही VPN को यूज करते हैं। यहाँ पे देखने को मिल रहा है ओपन का ऑप्शन आया हुआ है, मतलब कि इसको हम भी जो है इसी को यूज करते हैं। तो सेकंड नंबर में इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे डाउनलोड कर लेने के बाद VPN कनेक्ट कर देने के बाद देखिए यहाँ पे मेरा कनेक्ट है VPN ऑलरेडी, तो यहाँ पे मेरा कनेक्ट हो चुका है। आपको VPN कनेक्ट कर लेना है। सेकंड नंबर में आपको जो है आपको जो कैपकट ओपन कर लेना है। ये हम कर लेंगे कैपकट ओपन कर लेने के बाद कुछ इस तरह से भी नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। तो आपको न्यू वीडियो के अंदर चले जाना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग क्या कीजिएगा, अगर आपके पास बैकग्राउंड है, जैसे कि मेरा अभी वीडियो में बैकग्राउंड देख के आए, उस तरह का अगर आपके पास बैकग्राउंड नहीं है तो उसको आपको डाउनलोड कहाँ से करना है वो भी आपको बता देता हूँ। ठीक है, देखिए आपको प्ले स्टोर में जाकर के एक एप्लीकेशन सर्च कर लेना है जिसका नाम है इमेज सर्च मैन। ठीक है, यहाँ पे हम आ जाते हैं इमेज सर्च मैन। ठीक है, सर्च मैन, ये देखिए आपको यहाँ पे जैसे इमेज सर्च मैन लिखिएगा तो आपके सामने ये वाला ऐप आ जाएगा, जिसको आप लोग पहले डाउनलोड कर लीजिएगा। इससे आप जो भी चीज़ का इमेज बनवाना चाहेंगे, जो भी चीज़ आप मतलब जो भी चीज़ इसको बोलेंगे वही इमेज आपको ये देगा। ठीक है, डाउनलोड कर लेने के बाद इसको ओपन कर लीजिएगा। तो ये हम कर लेते हैं इसको ओपन। इसको जैसे आप ओपन कर लीजिएगा तो इस तरह से यहाँ पे नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। यहाँ पे ऊपर में लिखा है इमेज सर्च मैन, ये जो देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आपको कुछ लिख सकते हैं। यहाँ पे जैसे मुझे क्या चाहिए, अभी बैकग्राउंड चाहिए, ठीक ना, तो लॉन्ग वीडियो का बैकग्राउंड चाहिए एंड लाइटिंग में चाहिए। तो आपको यहाँ पे क्या लिखना है कि मुझे एक बैकग्राउंड चाहिए यूट्यूब के लिए बैकग्राउंड। ठीक है, ये देखिए लाइट बैकग्राउंड लिखना है, तो ये हम लिख दिए लाइट बैकग्राउंड। जैसे आप लिखिएगा तो आपके सामने देखिएगा कि यहाँ पे बहुत सारा यहाँ पे अभी बैकग्राउंड आ जाएगा। ठीक है, मतलब हज़ारों में इतना ज़्यादा आ जाएगा तो आप लोग खोजते खोजते थक जाइएगा। तो आपको जो है ना इससे भी और ज़्यादा मिलेगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेते हैं क्योंकि नेटवर्क के कारण, इशू है कारण। ये देख रहे हैं यहाँ पे बहुत सारा आ चुका है, बस ओपन नहीं हुआ, धीरे धीरे ये ओपन हो जाएगा गाइस।
तो देखिए यहाँ पे जो है बहुत सारा यहाँ पे आपको लाइटिंग का बैकग्राउंड आ चुका है। अब आपको क्या करना, एक बैकग्राउंड में आप लोग क्लिक करके रख लीजिएगा, ठीक है। तो आपको यूट्यूब के लिए वीडियो के लिए चाहिए तो उसके लिए आपको ये वाला चाहिए इस तरह का, ठीक है। क्योंकि ये 16.9 का साइज है इसका, जो है ना। अगर आप शॉर्ट वीडियो बनाना चाहते हैं 9.60 में, तो आपको बड़ा यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे बहुत सारा आपको नीचे में देखने को मिलेगा, देख रहे हैं कितना सारा यहाँ पे आ रहा है। तो कोई भी आपको जो है यहाँ से एक अपने लिए मतलब कि परफेक्ट देखना है। अगर आपको इससे पसंद नहीं आए, आपको होम का चाहिए, जैसे कि आप लोग देखते हैं बड़े बड़े जो कि स्टूडियो रहता है उसमें बहुत ही तरीके से लाइट लगा रहता है, तो उस तरह से अगर आप सर्च कीजिएगा तो यहाँ पे आपको लिखना है लाइट बैकग्राउंड होम, सिंपल सा। ये देखिए लाइट बैकग्राउंड होम, ये देखिए लाइट बैकग्राउंड होम। जैसे हम यहाँ पे लिखे तो यहाँ पे बहुत सारा भी आ जाएगा, आप लोग देखिएगा, ठीक ना। देखिएगा कितना सारा यहाँ पे आता है। तो देखिएगा ऐसा आपको समझना है, बहुत सारा यहाँ पे देखिए इस स्टूडियो के जैसा आ चुका है, देख रहे हैं यहाँ पे, ये देख रहे हैं, ये इन मान लग रहा है कि स्टूडियो है गाइस, ठीक है। तो अब आपको क्या कर लेना है, यहाँ से डाउनलोड का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, डाउनलोड वाला क्लिक कर लीजिएगा। डाउनलोड वाला जैसे क्लिक कर लीजिएगा तो यहाँ पे आपका जो है इमेज डाउनलोड हो चुका है। सेकंड नंबर आपको फिर आ जाना है कैपकट का अंदर, ठीक है। तो ये हम आगे कैपकट का अंदर, तो ये लीजिए हम कैपकट कर लेते हैं ओपन। कैपकट ओपन कर लेने के बाद जब यहाँ पे आइएगा तो यहाँ पे आपको दो चीज़ देखने को मिलेगा। पहला इधर वीडियो है और सेकंड नंबर में इधर फोटो है। आपको फोटो वाला में क्लिक कर लीजिएगा और जो कि अभी आप इमेज डाउनलोड किए थे उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है एंड यहाँ पे डन कर लीजिएगा। देखिए यहाँ से आपका इमेज आ चुका है, ठीक है गाइस। अब आपको क्या कर लेना है, आपको आ रहे यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है वाटर मार्क कैपकट का, तो इसको पहले आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, नहीं तो बाद में आपको ये वीडियो में रह जाएगा, ठीक है। तो इसको हम कर लेते हैं डिलीट कर देने के बाद इसको यहाँ तक आपको जितना बड़ा वीडियो है उतना बड़ा इस इमेज को खींच के कर देना है। सेकंड नंबर पर यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा, ये देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा ऐड ओवरले का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो ओवरले में आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पे ऐड ओवरले में चले जाना है। तो ये हम ऐड ओवरले के अंदर चले जाते हैं और यहाँ पे वीडियो में आकर के जो भी वीडियो अभी आप बनाए हैं, जहाँ पे भी बनाए हैं, तो उस वीडियो को सेलेक्ट कर लीजिएगा। चलिए हम एक सा वीडियो कोई ले लेते हैं, तो कौन सा वीडियो ले लेंगे हम, देखिए हम जो यहाँ पे बहुत सारा वीडियो रखे हुए हैं, लेकिन आपको दिखाने के लिए हम एक सा वीडियो को ही लेना पड़ेगा। चलिए हम कोई सा वीडियो ले लेते हैं गाइस। तो चलिए यहाँ पे हम एक वीडियो ले लेते हैं, यहाँ पे ऐड कर देना है। वीडियो ऐड कर देने के बाद यहाँ पे जो है देखिए मेरा जो अभी पीछे बैकग्राउंड देख पा रहे होंगे, ये मेरा ग्रीन पर्दा नहीं है, ये जो है किसी दूसरे कलर का पर्दा है और इससे हम जो है शूटिंग किए हैं गाइस, ठीक है। अब आपको क्या कर लेना है, आपका यहाँ पे वीडियो आ चुका है। अब आपको क्या कर लेना है, नीचे स्क्रॉल कर लीजिएगा, ठीक है। नीचे जैसे भी स्क्रॉल कर लीजिएगा एक ऑप्शन अभी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, देखिए रिमूव बैकग्राउंड का, इसमें आपको क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे आपको देखने को मिला ऑटो रिमूवल का ऑप्शन, इसमें आप लोग क्लिक कर दीजिएगा। जैसे यहाँ पे आप लोग क्लिक कर लीजिएगा तो ऑलरेडी देखिए आपका जो पीछे का बैकग्राउंड हट चुका है, देख रहे हैं यहाँ पे, और सारा चीज़ एकदम अच्छी तरीके से हट चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको ये जो भरने वाला ऑप्शन देखने को यहाँ पे एक जो लिखा हुआ है, तो इसको जो है ना आपको थोड़ा सा ये जब तक फुल नहीं होगा तब तक आपका बैकग्राउंड रिमूव नहीं होगा गाइस। तो यहाँ पे इसको फुल होना तक रुकना है आपको यहाँ पर। तो यहाँ पे थोड़ा सा रुक लेते हैं, ये बहुत ही जल्द देखिए यहाँ पे फुल हो चुका है, ठीक है। देखिए फुल हो चुका है। अब आपको क्या कर लेना है, वीडियो को पकड़ के थोड़ा अच्छी तरीके से बिठा लीजिएगा जहाँ पे बिठाना चाहते हैं, ज़्यादा इधर नहीं ज़्यादा उधर नहीं, एकदम बीच में पूरा बिठा लीजिएगा। थोड़ा जूम करना चाहते हैं जूम भी कर सकते हैं, आपको वीडियो में प्ले करके दिखाते हैं। तो गाइस आज का वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि यूट्यूब के लिए एक प्रोफेशनल वीडियो देख रहे हैं, क्या ही जबरदस्त तरीका से यहाँ पे कहीं भी अब कुछ लग रहा है, कहीं भी कुछ नहीं लग रहा है आपको, ठीक है। सेकंड नंबर में आपको देखने को मिल रहा होगा कि अपना मेरा जो फेस है गाइस, फेस में जो है ना अभी ये उतना स्मूथ नहीं है। तो फेस को स्मूथ करने के लिए आपको क्या कर लेना है, वीडियो में टैप कर लीजिएगा, नीचे स्क्रॉल कर लीजिएगा एंड आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडजस्ट का ऑप्शन, एडजस्ट वाला में क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पे सब कुछ इसका ऑप्शन खुल के आ जाएगा, लाइट वगैरह जितना कुछ है सब चीज़ का यहाँ पे आपको ऑप्शन खुल के आ जाएगा। तो हम लाइट बढ़ा लेते हैं थोड़ा, ये हम लाइट बढ़ा लेते हैं। सेकंड नंबर कंट्रोल्स का ऑप्शन दिया गया है, तो इसमें भी आप कर लीजिएगा और इसको यहाँ से यहाँ तक रखिएगा। सेकंड नंबर में आपको एक ऑप्शन है यहाँ पे देखने को मिलेगा HSL, ठीक है। इसमें आप लोग क्लिक कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, इसी को हम बोल रहे थे कि बाद में बताएंगे, ये वाला चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से अगर ज़्यादा मतलब कि स्मूथ करना, ज़्यादा गोरा करना चाहते हैं, इसको आप लोग खींच के इधर कर दीजिएगा, इसको इधर कर दीजिएगा। अभी देखिए आपका फेस मतलब कितना अच्छे तरीके से, पहले कैसे था अभी कैसे लग रहा है देखने में। और अगर आपको यहाँ पे शर्ट वगैरह का चेंज करना है कलर, तो यहाँ से आप लोग कर सकते हैं। देखिए शर्ट का कलर यहाँ से चेंज हो रहा है, इधर कर देंगे तो अलग अलग कलर हो जाएगा, इधर कर देंगे तो ये अलग कलर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक तो आपको समझ में उम्मीद है कि आ ही गया होगा। और सेकंड नंबर में अब आपको क्या कर लेना है, इधर स्क्रॉल कर लीजिएगा, एक ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये वाला ऑप्शन देख रहे हैं यहाँ पे,
ये वाला HUE, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है। इसको इधर कीजिएगा तो यहाँ पे अलग कलर रेड कलर हो जाएगा, इधर कीजिएगा तो अलग कलर हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा इसको प्लस दो में रखना है, ठीक है, 2 में रख लीजिए। देखिए यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे वीडियो आ चुका है और यहाँ तक देखिए आपको हम आपको प्ले करके दिखाते हैं हम। सो गाइस, आज का वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि यूट्यूब के लिए एक प्रोफेशनल वीडियो एडिट कैसे। अभी जो ये मेरा अभी जो हम बोल रहे हैं उसका वॉइस जो है, वॉइस को भी आपको एडिट करना है, ठीक है। वॉइस एडिट करने के लिए क्या करना है, आपको वीडियो में टैप कर लीजिएगा। वीडियो में टैप करने के बाद नीचे स्क्रॉल कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको दिखा देता हूँ पहले, ये वाला ऑप्शन, ये वाला ऑप्शन, ठीक है। यहाँ पे रिक्वेस्ट नोटियो जो लिखा हुआ है इसमें आप लोग क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। इसमें क्लिक कर लीजिएगा तो यहाँ पे आपको देखिएगा कि यहाँ पे जो है ना ऑफ है, तो इसको ऑन कर दीजिएगा, ठीक है। इससे आपका वॉइस जो वो अच्छी तरीके से बन पाएगा। तो हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पे ऑन कर देंगे एंड यहाँ पे डन कर देंगे। सेकंड नंबर आपको यहाँ पे एक चीज़ देखने को मिलेगा गाइस, ये वाला ऑप्शन। अगर आप लोग जो है ना अपना वॉइस को इफेक्ट करना चाहते हैं, जैसे कि हम यहाँ पे बोल रहे हैं। सो गाइस, आज का वीडियो में हम लोग देखिए, अगर हम कोई बच्चे तरह से बोलवाना चाहते हैं तो वहाँ पे आपको देखिए यहाँ पे ऑडियो इफेक्ट ऑप्शन दिया गया है, तो ऑडियो इफेक्ट में क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे जो है ना आपके सामने बहुत सारा यहाँ पे इफेक्ट आ जाएगा। जिस भी इफेक्ट को आप यूज करना चाहते हो वो भी यूज करते हो, वो भी फ्री अनलिमिटेड, ठीक है ना। जैसे कि अभी AI से हर कोई पेट मांग रहा है, तो यहाँ से देखिए आपको पहले माइक का देखिए दिखाते हैं। देखिए ये देखिए जरा। सो गाइस, आज का वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि यूट्यूब के अगर आपको इको डालना है तो इको के लिए यहाँ पे देखने को मिल रहा है, यहाँ देखिए ECH, ठीक है, यहाँ पे इको लिखा हुआ है, जिसमें आप लोग क्या करना है, क्लिक कर लीजिएगा। सो गाइस, आज का वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि यूट्यूब के लिए एक प्रोफेशनल वीडियो, देखिए कितना अच्छा तरीका से यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे अगर वॉइस चेंजिंग करना चाहते हैं, यहाँ पे देखिए आपको वॉइस चेंजिंग का ऑप्शन दिया, इसमें आप लोग क्लिक कर लीजिएगा। इसमें आप लोग जैसे क्लिक कर लीजिएगा तो यहाँ पे आपको नीचे में बहुत सारा आपको देखने को मिलेगा, इसमें क्लिक करके देखिएगा। तो ये हम इसमें क्लिक कर दिए हैं, देखते हैं कि इसमें मेरा वॉइस कैसे लग रहा है सुनने में। तो ये अभी जो है ना नेटवर्क का इशू के कारण इस तरह से हो रहा है गाइस, नहीं तो बहुत ही जल्द ये जो है ना ओपन हो जाता है। सो गाइस देखिए, अभी इसका हम थोड़ा वॉइस सुना के दिखाते हैं, ये सुनिए जरा। सो गाइस, आज का वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि यूट्यूब के लिए एक प्रोफेशनल वीडियो एडिट कैसे करेंगे। अभी देख रहे हैं क्या ही जबरदस्त है। जो भी अभी फनी वीडियो सब में देखते थे ना, वही सब ये है इफेक्ट गाइस, ठीक ना। तो इस तरह से अपना पहले इफेक्ट चुन लीजिएगा जो भी आपको अच्छा लगे, ठीक है। सेकंड नंबर में आपको क्या कर लेना है, यहाँ पे अगर आप वीडियो में टैक्स वगैरह डालना चाहते हैं, ठीक है, तो वीडियो में अगर टैक्स डालना चाहते हैं तो वीडियो में टैक्स डालने के लिए आपको क्या कर लेना है, यहाँ नीचे स्क्रॉल कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे आपको पहले कट कर देना है, उसके बाद यहाँ से भी आपको कट कर देना है। यहाँ पे आपको देखने को मिला टैक्स का ऑप्शन है, यहाँ पे टैक्स का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। टैक्स वाला हम क्लिक कर दीजिएगा, यहाँ पे ऐड टैक्स में चले जाना है। ऐड टैक्स में जाने के बाद अब आपको क्या कर लेना है, यहाँ पे आपको देखिए इंटर टैक्स यहाँ पे लिखने के लिए कुछ बोल रहा है। जो भी चीज़ यहाँ पे लिखेंगे तो यहाँ पे देखिए, और अभी के टाइम में 2026 में अपडेट हो जाने के बाद बहुत ही अच्छे तरीके से देखिएगा यहाँ पे जो है ना कितना अच्छा एकदम इफेक्ट आया हुआ। देख रहे हैं यहाँ पे आप लोग इस इफेक्ट को देखिए, हमको तो बहुत पसंद आता है ये इफेक्ट। देखिए कितना सारा यहाँ पे इफेक्ट दिया गया है, बहुत ही अच्छे तरीके से दिया गया है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, अगर कुछ लिखना है, जैसे कि आज इस वीडियो में हम बोल रहे हैं कि आज हम लोग सीखने वाले यूट्यूब वीडियो, ठीक है। या तो अगर यहाँ पे यूट्यूब आप लिखते हैं तो यहाँ यूट्यूब आपको लिख के दिखा देता हूँ। और देखिए यूट्यूब में लिखने के बाद इसमें आप लोग जो भी आपको पसंद आए उसमें आपको क्लिक कर दीजिएगा। तो ये हम कर दें इसमें यहाँ पे क्लिक, ये वाला में। आप जो ये देख पा रहे हैं कि हम जो भी ये देखिएगा क्या ही जबरदस्त तरीका से ये लग रहा है, ठीक है। तो इसको आपको दोनों हाथ से पकड़ के छोटा कर लीजिएगा एंड आपको यहाँ पे लगा लीजिएगा ताकि आपको वीडियो इंटरेस्ट लगे देखने में। देखिए अब यहाँ तक आपका हो चुका है, ये देखिए। अभी आप जो ये देख पा रहे हैं कि हम जो भी मुंह से बोल रहे हैं इसको हम जो एक बुक में लिख के रखे हुए थे। देख रहे क्या ही जबरदस्त तरीका से यहाँ पे बोल रहा है एंड ये भी जो है ना, और कितना अच्छी तरीके से ये आ रहा है टैक्स। देखिए अभी आप जो ये देख पा रहे हैं कि देखिए गाइस, इसी तरह से आपको जहाँ जहाँ टैक्स डालना है वहाँ वहाँ टैक्स डाल सकते हैं। देखिए यहाँ तक तो आपको समझ में कुछ आ ही गया होगा कि कैसे हम लोग अपना वीडियो को प्रोफेशनल तरीके से बना सकते हैं गाइस, ठीक है। देखिए अगर आपको वीडियो यहाँ पे तक अगर आ ही गए हैं तो देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे वीडियो जो है दिखा देता हूँ। वीडियो आपका बड़ा है, नहीं सॉरी, आपका वीडियो छोटा है और बैकग्राउंड बड़ा है, तो इसको पहले कट कर लीजिएगा। तो आपका यहाँ जैसे वीडियो यहाँ तक है तो आपको यहाँ क्या कर लेना है, यहाँ पे आपको टैप कर लेना है, बैकग्राउंड जो है उसमें आपको टैप कर लेना है एंड आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है स्प्लिट का ऑप्शन, इसमें आप क्लिक कर लीजिएगा एंड यहाँ से डिलीट कर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ से डिलीट आपका हो चुका है। अब आपको क्या करना है, वीडियो बन जाने के बाद इसको HD में सेव कर लीजिएगा ताकि आपका वीडियो भी जो है ना कहीं फटे नहीं गाइस। HD में सेव करने के लिए आपको यहाँ पे 1000 दिया गया है, 1000 में क्लिक कर लीजिएगा। 1000 में क्लिक कर लेने के बाद अगर आपको यहाँ पे 2000 यहाँ पे देखिए 4K दिया गया है, ठीक है ना। यहाँ पे 4K में सेलेक्ट कर लीजिएगा और एंड यहाँ पे आपको एक्सपोर्ट का ऑप्शन में
क्लिक कर दीजिएगा गाइस, ठीक है। इसी तरह से आपका पूरा वीडियो बन के रेडी हो चुका है। देखिए अगर वीडियो यहाँ तक आ गया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, आप सबके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।